चला है कि मछली चला है कि ये खस्सी? खस्सी क्या किलो मंगाए हैं? अरे वाह, बोलते हैं रोजगार नहीं है। यहाँ पे हमको लग रहा है कि चढ़ाए हुए हैं क्या, नासा में है। प्रभु भाई चलिए ठीक है, तो थोड़ा सा जो है ना, थोड़ा इधर बात कर लेते हैं। जी जी, तो अनीश भाई, आप जो ये होली और शब रात की क्या आप कहना चाहते हैं? शब रात पर मुसलमान भाइयों लोगों के लिए इबादत का जी